like a Hellcat. यार आज हम फिर से खेल रहे हैं हमारे वन ब्लॉक के दुनिया में। तो गाइज आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल पे। तो गाइज देख सकते हो गाइज, तो गाइज मैंने यहाँ पे कुछ चेंजेस किए हैं। तो गाइज मैं आपको अभी बताता हूँ गाइज। तो गाइज आपको थोड़ा सा पार्ट तो दिख गया होगा। तो गाइज यहाँ पे मैंने स्टेयर्स लगाए थे, क्योंकि गाइज अगर हमारे एनिमल्स आए तो गाइज इस स्टेयर्स से अंदर जा सके। तो गाइज मुझे एक मशरूम काऊ की बेटा मिला था गाइज, एक चिकन, 2 काऊ और ये गाइज शीप 3। तो गाइज आप बोलेंगे इन शीप को आप तू मार के क्यों नहीं ये करता, क्या है क्या बोलते उसको, बेड क्यों नहीं बनाता। तो गाइज मैं उनकी ब्रीडिंग करूँगा और फिर उनको मारूंगा। तो गाइज अंडा दिया अभी मैंने देखा। तो गाइज अभी अंडा दिया है। अरे उठा सकता हूँ तो जाने दो गाइस। तो गाइस ये देख सकते हो गाइस, आप चेंजेस देख ही सकते हो गाइस। तो गाइस देख सकते हो गाइस, मैंने यहाँ पे सीढ़ियाँ बनाई गाइस। और गाइस इधर ऊपर का एरिया में ऐसे वुड से कवर कर दिया गाइस। आप बोलेंगे क्रिएटिव में गया। तो गाइस मैंने अपनी चेस्ट में जितने भी वुड थी वो पूरी की पूरी निकाल दी है। तो गाइस देख सकते हो। तो गाइस मुझे एक्स बनानी पड़ेंगी। मुझे वुड ही नहीं है, मैं क्या एक्स बनाऊंगा। तो गाइस आज हमको इस पार्ट में गाइस ये मनुष्य लेवल या फेस पार करना है। तो गाइस हमें केव वाले फेज में जाना है, क्योंकि गाइस उसमें से हमें शेयर मिलेंगे गाइस। तो गाइस हमें आयरन भी मिल सकता है उसमें से। तो गाइस जल्दी से खोदेंगे। तो गाइस मुझे हेबेल मिली थी गाइस। तो गाइस मैं वो कंस्ट्रक्शन करते करते गिर गया था और हेबेल भी गई थी गाइस। तो गाइस ये 5 और 6। तो गाइस ये तो इतने तो काफ़ी गाइस, इनफ से भी इनफ है गाइस। गाइस सबके हम प्लैंक्स बना लेते हैं। तो गाइस थोड़ी सी ये हो गया और टूल्स बना लेते थोड़े से गाइस। तो गाइस ये हो गया और गाइस बाकी क्या स्लैब्स। तो गाइस कितने, तो गाइस 42 स्लैब्स हमारे पास आ चुके हैं गाइस। तो गाइस 42 मोर देन इनफ है गाइस। तो गाइस मैं जल्दी से चलता हूँ गाइस। तो गाइस थोड़ा सा तो एरिया हम कवर कर ही लेंगे गाइस। तो गाइस ये हो गया। तो गाइस ये 2-2 ब्लॉक लग जाते गाइस मुझे बहुत। देखो गाइस 2-2 ब्लॉक गाइस, इसीलिए क्राउच करके ही करना पड़ेगा। तो गाइस मुझे ये कवर करना है गाइस। तो गाइस ये मनुष्य 2 ब्लॉक। तो गाइस ये मिल गया गाइस। तो गाइस हमें ऐसे ही करना है। तो गाइस अगर आपने हमारे टिकटॉक हैक का वीडियो नहीं देखा तो गाइस जल्दी से हमारे चैनल पे जाओ और टिकटॉक हैक का वीडियो देखो गाइस। और गाइस अगर आपने हमारे लकी ब्लॉक रेस का वीडियो नहीं देखा तो जाओ और लकी ब्लॉक रेस का वीडियो भी देखो गाइस और लाइक ठोको गाइस। तो लाइक ठोकना तो बनता ही गाइस। तो गाइस सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना तो गाइस बनता ही है। तो गाइस आपको ही पता है गाइस, सब्सक्राइब और लाइक तो गाइस आप कर ही सकते हो गाइस। तो गाइस कुछ नहीं, आपके फ्रेंड्स को बताना है गाइस हमारा चैनल है यूट्यूब का। तो गाइस उनको बताना है कि HK गेमर का चैनल है, सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस और कुछ टेंशन ही नहीं गाइस, बहुत सिंपल है गाइस। तो गाइस ये हो गया। तो यहाँ से भी मैं ये लगा दूंगा और ये और। तो गाइस थोड़ा सा तो बेस हमने कवर ही कर दिया गाइस एक ट्री से। तो गाइस जल्दी से धीरे धीरे से जाएंगी। तो गाइस एक सैपलिंग। तो गाइस हमें सैपलिंग चाहिए, बाकी कुछ नहीं चाहिए हमें। गाइस मैं सैपलिंग को भी यहाँ पे उगा देता हूँ। तो गाइस हमारा ब्लॉक कौन सा था, ये था लगता। तो गाइस ये मनुष्य ब्लॉक को हमें तोड़ के। तो गाइस ये बहुत बोगस काम है गाइस। तो गाइस हमें थोड़ी बहुत तो गाइस हेबेल। तो गाइस हेबेल को हम संभाल के रख देंगे गाइस, क्योंकि मेरे पास वीट ही नहीं है। तो गाइस वीट की तो बहुत मुझे ज़रूरत लगेगी गाइस। और एक तो गाइस एक शीप भी मिल चुकी है गाइस एक। तो गाइस इसको हम थोड़ा सा अपने साथ। तो गाइस आप देख सकते हैं गाइस। तो गाइस मेरी ट्रिक ये है गाइस। तो गाइस मैं अगर इधर से जाऊंगा तो गाइस ये शीप ऐसे आएंगी। तो गाइस मैं अगर ऐसा जाऊंगा तो गाइस देख सकते हैं गाइस
शीप अंदर गिर चुकी है, तो एक मैं किसको नहीं खाना देता। तो गाइस मेरे पास एक सिर्फ एक ही बेटे में क्यों खाना दूँ। तो गाइस मुझे इनका ये भी एरिया एक्सपर्ट काश। तो गाइस स्टिक्स मिल रही है गाइस, उठा लो गाइस। हमारे पास वैसे भी स्टिक्स की बहुत कमी है। उठा। तो गाइस मैं स्टिक को रख देता हूँ गाइस। तो गाइस खोदो, और क्या काम है हमें। तो गाइस ये हमें वुड मिली गाइस, अच्छा हो गया। तो गाइस हमें इनका तो गाइस हमें डील वाली चेस्ट मिली, क्या है लगता है गाइस। तो गाइस आप जल्दी से बोलो कमेंट सेक्शन में क्या है इसके अंदर। क्या गाइस मैं खोलूं? 1 2 3 बूम। तो गाइस हमें पानी की बकेट सबसे मेन, और 25 ब्रेड और एक पिकेक्स। तो गाइस बहुत काम हो गया है हमारा काम हो गया गाइस पानी की बकेट। तो गाइस मैं पानी की बकेट के लिए अलग से चीज़ बना देता हूँ। तो गाइस क्योंकि ये पानी की बकेट खो सकती है, इसमें ऊपर ही बनाऊंगा। क्योंकि गाइस बाद में फिर हम ऊपर ही शिफ्ट होने वाले, क्योंकि गाइस मैं इधर घर बनाने वाला हूँ। और ये पिकेक्स भी रख दूँगा। तो भैया हमें बहुत अच्छा है, हमें अच्छी लूट मिली गाइस। तो गाइस ये चेस्ट तो गाइस लगता है अब हमारा फेस ख़त्म हो जाएगा गाइस। तो गाइस अगर आपने हम ये वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइस जल्दी से जाओ वीडियो पे और लाइक कीजिए गाइस। तो गाइस हमारा टिकटॉक हैक का वीडियो आपको कैसा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में बताओ गाइस। तो गाइस और हम ऐसे ही वीडियो बनाएंगे गाइस मल्टीप्लेयर में। तो गाइस जल्दी से शुरू करते हैं गाइस। तो गाइस हम सिर्फ खोदते रहेंगे। तो गाइस हमें और एक वुड, तो गाइस ये वीट संभाल के रखेंगे। और गाइस अब हम रिस्की काम करने वाले थोड़ा सा। तो गाइस मैं उसके लिए सब के सब में रख देता हूँ चेस्ट में। तो गाइस मैं सिर्फ एक ही डर्ट लेने वाला हूँ। अरे एक डर्ट आजा, 4 नहीं 2 1। तो गाइस मैं सिर्फ एक ही डर्ट लेने वाला हूँ और थोड़ा सा रिस्की काम करने वाला हूँ। तो गाइस आप बोलेंगे क्या। तो गाइस मेरे इनके एक्सपांड करना है गाइस, इनकी पॉपुलेशन बहुत ही बढ़ती जा रही है। तो गाइस मैं यहाँ से एक्सपांड यस गाइस हमने एक्सपांड ही कर लिया है। तो गाइस और डल्ट लानी पड़ेंगी। तो गाइस रात भी होने वाली है। डल्ट लाओ, कहाँ है डल्ट हमारी। तो गाइस हमारा रिस्की काम असली में सफल हो चुका है गाइस। ओ भाई यार मैं अब गिरता था। और नहीं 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 ऊपर मत आओ। हाँ चिकन देखो गाइस, चिकन की तैयारी देखो गाइस। अरे इधर नहीं हुई ऐसा, ये हुई ना बात। हाँ हो गया हमारा काम गाइस। तो ऐसे हमें ऐसे लगाते जाना है और कुछ नहीं करना है हमें। ओ भैया हमें तो अभी गिरते गिरते। तो अगर मैंने ये अंडा यहाँ पे फेंक डाला, कुछ निकला नहीं, कुछ तो निकलता। तो बस ये हो गया। और फिर यहाँ से ये हो गया। अरे लग जा। तो गाइस उधर तक हाथ भी नहीं पूरता हमारा। ये तो ये वाह देखो गाइस कितने होशियार हैं हम, गिर भी गए। तो गाइस जाने दो गाइस, दो ही तो डर्ट थी। अरे चल। तो गाइस देख हमें ये फेज मनुष्य फेज खत्म करना है गाइस। तो गाइस जल्दी से जाओ और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, और सब्सक्राइब कर बटन तो भूलिए मंगा मत। तो गाइस सब्सक्राइब बढ़ाओ गाइस, आप सब्सक्राइब भी नहीं बढ़ाते गाइस। तो गाइस बढ़ाओ गाइस, हम ऐसे ही मल्टीप्लेयर और 1 ब्लॉक और अपनी सीरीज़ की वीडियो लाते हैं गाइस। तो गाइस जल्दी से जाओ और दोस्तों को बोलो गाइस सब्सक्राइब करने को। तो गाइस ये हमें वुड मिलती रही है गाइस, और गाइस अकेशिया की वुड। तो गाइस हमें कुछ मिलेगा, अच्छा खासा मिलेगा कुछ। और वुड कितनी वुड देंगे भैया, कुछ नहीं मिल रहा। तो गाइस मुझे
मशरूम काऊ। तो गाइस इसको भी वहाँ पे लेके चलते हैं गाइस। चलो भैया, तेरा भी कुछ काम नहीं इधर। अरे सरक भाई, अगर मैं मर गया तेरे वजह से तो गाइस इनकी पॉपुलेशन थोड़ी ज़्यादा ही होगी गाइस। गाइस हमको मशरूम काऊ से बहुत अरे यार, तो बाहर नहीं गिरना, अंदर गिरना है, देख ले। यस, तो गाइस हमारी मशरूम काऊ अंदर गिर चुकी है। तो गाइस देख सकते गाइस नीचे आसमान में कितने तारे हैं। इतने तारे तो हमारी रियल लाइफ में भी नहीं थे। वाह क्या माइनक्राफ्ट है। तो गाइस हमें इधर का एरिया बड़ा करना पड़ेगा गाइस। तो गाइस थोड़ा सा तो बड़ा करना ही पड़ेगा। अरे भाई लग जा, कुछ तो लग। गाइस ये गलत चीज मुझे बहुत परेशान करती है। हट हट तू। वाह, गलत गलत मत लगो, हमारे पास पहले डॉट की कमी है। तो गाइस अगर आप गाइस कमेंट सेक्शन में बोलो गाइस 1 ब्लॉक की सीरीज आपको कैसी लगी गाइस। तो गाइस अगर अच्छी लगी होंगी तो सब्सक्राइब करना मत है। तो गाइस हमें एप्पल मिला ट्री से पहली बार। गाइस जल्दी से लगे देते हैं गाइस। नहीं गाइस दूसरी बार मिला, पहले भी मिल चुका था गाइस। तो गाइस ये थोड़ा सा एक्सपांड करेंगे गाइस। कितने भेड़ बकरियां आएंगे। तो गाइस कितने उधर। तो गाइस मैं उधर के थोड़े से काउंट करके आया था। 1 2 3 3 4। गाइस इधर 4 है और 3 चाहिए मुझे, 5 1। तो गाइस इसको तो मेरे को मारना है। तो इसमें इसको डंडी से मारूंगा, डंडी से। पहले लालच दूंगा फिर अच्छे जगह पे लाऊंगा ऊपर। ऊपर आ जा भैया, आ गई। थोड़ी सी इधर आ जा। वाह वाह, अरे गाइस इसके वजह से हम भी गिर गए। हमारा वीट गया। कहाँ गए ये भेड़, इसके वजह से हम भी गिर गए। शीप तू बहुत ये है, बहुत दुष्ट है तू। तो गाइस जल्दी से जल्दी वो तोड़ेंगे। मिल गई और एक है भी, इसको ही रख देते हैं साइड में। तो गाइस हमारे पास खाने की तो कमी है नहीं। तो गाइस मैं थोड़ा सा एरिया और एक्सपेंड कर देता हूँ गाइस, क्योंकि अगर कोई मनुष्य क्रीपर आया और फूटा तो मैं उसको इधर लेके जा सकूँ। इसमें अपने चेस्ट का एरिया थोड़ा सा कर लेता हूँ। ये हो गया थोड़ा सा एक्सपांड। और गाइस कितने वुड है हमारे पास, सबका प्लैंक्स बना लो। और वुड है हमारे पास, पता है मुझे। जितनी है उतनी उठा लो और प्लैंक्स बना लो सबके। स्टेयर्स नहीं भैया ये। तो गाइस उस कलर के बनाओ। तो गाइस 12 6 6 6। तो गाइस कम से कम हमारे काफ़ी तो होंगे नहीं गाइस, बहुत बड़ा है हमारा ये। तो गाइस ट्राई करेंगे गाइस होगा क्या नहीं। तो गाइस ये यहाँ से कवर। तो गाइस ये हो गया और ये यहाँ से हमें कवर करना पड़ेगा गाइस। तो गाइस देखो बिल्कुल सेम टाइम पे हमारा ब्लॉक्स खत्म, ब्लॉक्स नहीं स्लैब्स। तो गाइस मैं पेड़ तो बनाने के मूड में हूँ नहीं गाइस। अरे यार तू गलत मत लगी, फिर से गलत। स्क्राउच करके गिर। ओ पापा मैं गिरता था गाइस अब। तो गाइस ये हो गया। तो ये मिल गया भैया, तू भी टूट जा भैया। थोड़ा सा दे दे। अच्छी बात। तो गाइस थोड़ा सा इधर उड़ बापू। तो गाइस हम गिरते बचे अभी। तो यहाँ से और
ये तो गाइस ये पूरा इतना तो कवर हो गया हमारा। तो गाइस भागो, वाह। तो गाइस हमें हमारा एरिया का पता ही नहीं। गाइस फिर से हम मर गए। तो गाइस तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। तो गाइस जाने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलिएगा। बाय बाय।